जय जगन्नाथ आपण मैंने केमती अच्छा सब आशा कर बहुत भलरे थे। तो सांग मैंने सकाल हो गला तो मुझे कबाट खोलिक देखा समस्ते शोचे मो क्या उठेनी। यहाँ 5:45 सकाल वीडियो। तो उठिकी अबिका मुझे गछ देखा बाहर को आसी गछपत्र देखले भारी खुशी लगे। तो जो नुआ गछ गुड़ाक आनी मुझे देखा युड़ाक से गुड़ा से छोट फूल कहती जोटा सहीटार गछ। तापरे पाखरे मंदार भी अच्छी आउ वर्षा होता बोली मु गोटे मंदार जो डांग भांगिक आनी ताकू भी लगे ये पाखे। तो यहाँ हूँ मोर छोटिया गार्डन बहुत गुड़ाए गछपत्र से लगे किसी फूल गछ किसी ग्रीनरी। यही फूलटा ना कौन आप मत निश्चय कमेंट करी कहे बहुत सुंदर देखा जाउची बहुत बड़ बड़ भी होउची। तो ता पाखे मोर अच्छी गोटे मंदार गछ मंदार कलरटा बहुत बढ़िया येलो भितर टिके ना रेडिश होती थाए। तो बहुत गुड़े कढ़ होती फूल फुटब तो से आपको देखी ता सांगे ये मो बाड़ी छोटिया छोटिया कलरा कलरा खाया क्या भल लगे कलरा सहित कलरा पत्र भी आम मैंने रेसिपी करके खाईदे। मो सांग मैंने कहती जे तुम सबू पत्र हरिका खाओ मुझे ओडिशा आम सब खाईदे। तो अबिका सेठू आसिक पिला यूनिफॉर्म को आयरन करदेवी तापर जाकि से उठेबी। मुझे आज जल्दी रेडी हो मत डाक पड़लानी है ना ए कटिज सकाल सकाल। अरे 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 तो आज पिला सकाल सकाल मु ब्रेड पकोड़ा कर नॉर्मली ब्रेड को जमी बेसन छाड़ती ट्रिकटा या जे माने कम तेल केमती करवा से ये जगह नहीं जो थे कि गाढ़ुआ होगी अच्छी। हाँ टी गैस तो अधिक निहाती सर किंतु मो पाखे जो जगह गुड़ाक अच्छी ना सब बड़ बड़ तो अधिक तेल से लगे से तेल गरम आवाक जी समय लगे ये कले मोर से मो रोसे भी माने छणाछणी भी हो जाऊँ। केवल छणाछणी ए करे आउ कि करेनि आउ जहाँ कले पोड़ी जली जीव। तो ब्रेड को छोट पीस भी मुझे कहीं से जगह हम बोलिका। अबिका मुझे आसीगली किचन को आरंभ होगा मो साइलेंट ब्लॉग जोर जोर करके कथा कहूनी रोसे कर भात हरिका बसईदेली समस्ते सेपटे बसी तो तेणु मुझे जोर जोर कथा कहूनी यहाँ हूँ मोर साइलेंट वीडियो। तापर पिला भी आसीगले वर्षा बहुत जोर होता तो हनीर बैग रे सब बहीपत्र ओदा हो जाता ताको आनिकी अबिका खोलिकी सुखेचु एठी बैग भी ओदा बही भी ओदा माने बहुत वर्षा होता एत जोरे एकदम से सब वर्षा सैया ही हुए पिला आसला बेलू ही वर्षा जोर हो जाए। यहाँ माम गोटे स्क्रिप्ट ताको देइथिले कोथरे गोटे पार्टिसिपेट करची साइंस प्रोग्राम रे तो सहीटा भी फाटी फुटी टिके जाइथिले तो ताको भी सेलोटेप बेका लगेदेली। मो झीटी बस पाठ पढ़ुची हुए कौन से बही देला मैंने ताको निद आसी जाए हाई मार्जी बसिकी मत देखुची। से पढ़ुला मुझे को आसीगली चा करने अबिका संध्या हो गलानी 6टा बाजिया 10 मिनिट अच्छी। तो संध्या बेले टे चाटा न पीले मुंडा टे काम कैनि तो माँ भी सेपटे संध्या हरिका दे सारे एपटे संध्या दौ दौ माँ मोर चा भी सर चा सागर माँ 2-3टा बिस्किट खाती मैरीगोल्ड रुद्र भी कहला सी भी ओदा जाता तो सी कहला टे गरमा गरम किसी दरकार तो मु चा बिस्किट ताकू भी दूसरी आ माँ को भी दूसरी। आईटी मुझे चा नहीं कि आसला बेलू मो झी शो पड़ा पाठ पढ़ पढ़ू का बही खाता खोलाई सी हो जाए फ्ला डाक्तर देखे आठू चा पीऊ पीऊ शाशु बोहूर चलती गपसप माँ तर बंधु बांधव पुराणा गप सब गपुंट मुझे बस शुणी बहुत भल लगुच। तो चा हरिका पिया पी सरलापर तो बापा ऑफिस रू आसला माने ही डिनर कर दिखती तेणु मु चा पीकी आसिक सागे सागे लगी पड़ी जहाँ टिके टिके कर सकाल डालमा बंची तो ये छोट सोयाबीन आनी तो ताकू तरकारी करी केवल भाजी तो गरम पानी पकाउची अबिका। तापर अटा चकटा भी अच्छी ताकू चकुटिया दरकार नहीं माँ पखाल खाइबे तेणु पखाल व्यवस्था टी भजा भजी भी हो। आ सोयाबीन जो आम गरम पानी पकाचे तो टी लुण ता देहरे पकईदेवा दरकार कारण जो सोक कर लुण भी पानी सहित से सोक कर तो टेस्टा रहिबो। तो तापर माँ को भातटा को काढ़ी गोटे जगह खाली करदेवी बासन फासन माजिबार अच्छी जहाँ भी।
କରୁଥିବେ किचन को गला मैंने गोटे कम तो को कि जाती गला मैंने 3-4टा कम जहाँ भी किचन कम देखा जाए समस्ते जो कहते ना हाथ हाथी छिड़ा है से सब सारीदेक चेष्टा करते बारंबार किए रोसई को जीव तो मु भात काढ़ी रखीदेली आठी मटर सीझा था तो ताकू गरम करची कहीं गुपचुप आनी पचर पैकेटा आप देखिपे तले थुआई स्टूल उपर तो गुपचुप मटर देकिना खाइबू टिके तो बापा आसीगले रुटी करदे ये सोयाबीन प्लेन भजा कर तो आजिकार ब्लॉगटा बिल्कुल साइलेंट ब्लॉग थिला आउ केमती लगला मत निश्चय कमेंट करेंगे जदि सब्सक्राइब करना तो प्लीज़ सांग मैंने सब्सक्राइब करदे।